सामान खाली गोटे जिनस कहवाई चाहूँगी एटा जो एरोड्रम फील्ड जो छकड़ जो एयरपोर्ट जावाई आगुरी कौन दिशुला भी कौन लुक चेंज हो गला पूरा बिल्कुल जना पड़ुनि सांग मैंने पूरा छक करके ध्यान चंद मूर्ति करदे लोह मूर्ति आ रास्ता तो एमती बनाऊँ जे आम हजिगलु केउंटी आसीगलु माने पूरा खातरा बनई असम। चलो आज देखा एयरपोर्ट कौन कंडीशन आगे गार्डन वार्डन बुलदेवा आ कौन सांग मैंने छक देख खाली पूरा लुक चेंज ये पूरा झाड़ी उड़ी थी आगु पूरा जंगल थिला पूरा रास्ता पूरा चिकना चलवा रास्ता भी सियाड़े अलग कर देते गाड़ी जीवा रास्ता अलग और ये गार्डन गोटे वाह नजरिया ही पूरा बदली गला पूरा गोटे सांग मैंने गार्डन टाइप बनई देते खंबा गुड़ा जिते सब देखते पूरा हॉकी लोगो अच्छे पूरा स्टाइलिश वाला बनई देते ये किसी वाटर लाइट भाया व्यवस्था कर पूरा स्टाइलिश वाला डेकोरेशन एटी गोटे अच्छे और से लास्ट मिनट गोटे अच्छे। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted. मैंने पछाड़े देखते ओडिशा टाइप एमती किसी लिखाई घास डेकोरेशन भल कर बाकी अच्छी आ 2 दिन भितर एटकार जी अच्छा मेन इनचार्ज से कहते जे एटा 2 दिन भितर कंप्लीट हो सब रेडी हो पूरा गार्डन। चलो ए टे एयरपोर्ट आड़ को जीवा आ सांग मैंने पूरा रोड पूरा पिचु करके पूरा मस्त चकाचक कर देते दिआड़े तो लेफ्ट और राइट रे जीवासी अच्छी फिर सियाड़े ये जो ये देखते चलिया अच्छी सियाड़े फिर आ गोटे रोड बनई ये देखते सेटा फिर बन से जहाँकि साइकिल चलवाई अच्छे एवडे एयरपोर्ट पर एमती किसी पेंटिंग फेंटिंग बोलते चलती वर्क चलती ये किसी एटा सामनाटा बोलते यहाँ एंट्री पॉइंट बोलते एयरपोर्ट किसी एंट्री पॉइंट अच्छी सांग मैंने एयरपोर्ट ये वर्क चलती सांग मैंने भीतर एयरपोर्ट लुक एमती किसी अच्छी यहाँ सब वेटिंग हॉलटा भितर सब सीट मान अच्छी भितर एमती किसी लुक अच्छे सांग मैंने बसापी ये सीट अच्छी लाइट फाइट फैन फैन गोटे स्टाइलिश वाला लगे देते आटा एमती सब कैरी करने ये गुड़ा बैग फैग अच्छे सब आउ सांग मैंने कहते जनवरी मस ठार बोधे स्टार्ट हो माने एयरप्लेन रो सेवा सब स्टार्ट हो जनवरी मस ठार फाइनाली सांग मैंने पूरा एयरपोर्ट पे रेडी चारिआडे काम तो पूरा कंप्लीट दिशुची एटा पूरा मझीटा हेलिकॉप्टर लैंडिंग लगुच देखिक फाइनाली कंप्लीट लगुच पाखापाखि कंप्लीट हो गला वन टाइप ऑफ यहीटा सांग मैंने देखिपे एरोप्लेन रो लैंडिंग प्लेसटा आ से जो फास्ट जेटा देखली सेटा हेलिकॉप्टर ये किसी लोकेशन अच्छे सांग मैंने ये आहरी बहुत वर्क चलुच काम बाकी अच्छे कंप्लीट है जहाँकि आहरी बाकी अच्छे चलुच आहरी काम ये सब पब्लिक मान एग्जिस्ट यहाँ किसी लाइट भी लगे देते रोड देखते पूरा चारिआडे पूरा नीट एंड क्लीन पूरा क्लीन रोड परफेक्ट इट्स परफेक्ट परफेक्ट पूरा मस्त लगे जहाँ भी गो जहाँ बनूँ पूरा एक नंबर गजब बनूँ मैंने साइड साइड बसियाटा बनूचे।